अब वाला आपको ये चक्कर दिख रहा है सामने, देखो 2 चक्कर है भाई, और अपने को इससे बचना है। चढ़ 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 भाई, ऊपर ले ला ऊपर ले ला। ओके हो गया शायद, हो गया हो गया हो गया। रुक जा हो गया हो गया। ओए वो तो एक आ गया। अरे यार वेट ए मिनट, ये तो कुछ फले नहीं पड़ा यार। उसको ऊपर ही तो करना था, कर तो दिया हमने ऊपर। अरे यार और ऊपर करना था शायद, और ऊपर करना था थोड़ा। रुक जाओ, इस करेन का क्या काम है मेरे तो ये समझ में नहीं आ रहा यहाँ पे। मैंने शायद थोड़ा ही किया, रुक जाओ। ओके ओके बस समझ गया गाइस, अब मैं समझ गया। अरे मैं बताऊं, देखो देखो आपको देखो कुछ ऐसा करना है। इसके ऊपर जंप लगा। वेट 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 2 मिनट। देखो इसके ऊपर जंप लगाते हैं पहले। अरे यार क्या हो गया, अटक गया क्या? और भाई आगा आगा सारे उतर रहे, वो लटक गया उसके ऊपर भाई, मारेगा क्या? अरे मतलब पता है पीछे वाले फेस गेम किया था हमने, फेस गेम वाला देखा, लेकिन उसमें लड़की चुपचाप थी इसलिए थोड़ा सा कम लाइक हुआ था, मैं समझ गया था। ओके रस्सी अपने को नीचे खींचनी है जितना हो सके। रवि कुमार ने लाइक किया। कमोन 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 भाई, रवि भाई थैंक यू सो मच। ऊपर जा रही है पकड़े। मिस्टर बाबू मुकेश ने लाइक किया। नहीं यार गाइस ये डिफिकल्ट है यार, ये बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। देखो तू इधर रह पहले तो। अबे यार ये साला। कालू रावत ने लाइक किया। देखो इसको यहाँ पे करना है और अपने को ये रस्सी खींचनी है, उस रस्सी को खींच करके दूसरी रस्सी पे पकड़ना अपने को। यार ये हो क्यों नहीं रहा लेकिन। वहाद अंसारी ने लाइक किया। बच गया वो बच गया। गाइस लाइक कर लेना यार, अपना 300 के होने वाला, पेज को फॉलो कर दो जल्दी। अरे यार उस रस्सी को पकड़ना है अपने को। ने लाइक किया। लेट कर दिया, फिर से लेट कर दिया। अब ये इधर से इतना जल्दी कैसे कूद के आएगा ये बताओ मेरे को पहले तो, तुम इतना जल्दी कूदेगा कैसे साला? शोभन पांजा ने लाइक किया। कमोन भाग। लुत्फो ने लाइक किया। वो गई भाई, क्या गेम है यार, दिमाग का दही कर दिया। रस्सी नहीं खींचनी तो रहने दे। अमर चौला गाय ने लाइक किया। रुक जाओ, साले को पकड़ के रखूंगा इस बार भाई, मैं देख रहा हूँ कैसे जाएगी। पकड़ के रखेंगे साले को। अमित केशरी ने लाइक किया। ओके पकड़ कम ऑन गाइस, पूरी कैच के रखेंगे। संतोष ने लाइक किया। Rampujan Mahaseth is now following. Catch! Yes, कर लिया। Kumar Ravi is now following. अरे तेरी गाइस भाई यार भाई। Ranjit Dolly is now following. अरे पापी कौन से जन्म का बदला ले रहे हैं यार। देखो इनसाइड गेम था, बढ़िया था, कम से कम दूसरी बार में पार हो जाता था। ये ससुर का एक बार और ट्राई, एक चांस गाइस, लास्ट चांस। जल्दी करते हैं, ठीक है इस बार हो गया। तुम लाइक नहीं कर रहे, लक ही नहीं बढ़ रहा यार, लाइक करोगे तब लक बढ़ेगा। अब लाइक कर नहीं रहे, लक क्या घंटा बढ़ेगा। सारे भाई लोग लाइक करो यार, लक बढ़ाओ थोड़ा सा, जितना लाइक उतना स्पीड से हो जाएगा। ये नहीं सुधरेगा गाइस, हो जाएगा। पांचू कुमार ने लाइक किया। पांचू भाई थैंक यू। चैट के पास एक स्टार का बटन है आपका, अगर फ्री आए तो थोड़ा सा सपोर्ट कर सकते हो स्टार भेज के। कम ऑन इस बार करें। ऋतिक श्रीवास्तव ने लाइक किया। ओके अब देखो अपने को भाग के जाना, ठीक है इस बार गाइस, इस बार अच्छे से होना चाहिए। अब अपने को कूदना है। लाइक किया। अमित भाई थैंक यू सो मच लाइक करने के लिए, पेज को फॉलो भी कर लेना जिस भी भाई ने नहीं किया है। कम ऑन भाग जल्दी ने लाइक किया। तेरी भैंस की रमेश मेहरा ने लाइक किया।
नहीं ना। एसके काबिल मैक्स ने लाइक किया। अरे यार मैं क्या बताऊं, जो जंप लगा दिया उसने गलती से। हट यार, अभी वो आउट तो नहीं हुए, कम से कम मरे नहीं। चलो चलो हो असीम जाएगा। दास ने लाइक किया। ये भाई इनके बीच में नहीं फंस, अपने को नहीं फंसना, मर जाएंगे। ओके ओके हो जा, प्लीज हो जा यार, प्लीज। भाई नहीं है क्या? अजीत भूरिया ने लाइक किया। कम ऑन, भाग नीचे। करण बनारसे ने लाइक किया। अरे यार क्या बनता है साला, उल्टा पैदा हुआ था क्या? ओम रीम क्रीम आइसक्रीम समुदाय स्वाहा, जो लाइक करे लक बढ़ाओ यार थोड़ा सा। Gill is now following. तुम ये मत सोच रहे कि नौटंकी कर रहा है, सच्ची में नहीं हो रहा भाई। कभी कभी मैं नौटंकी करता हूँ, मुझे पता है, सच्ची में नहीं हो रहा साला। रेहानुल करीम is now following. लाइक करके थोड़ा सा लक बढ़ा दो, थोड़ा सा। ओके 3 2 1, थोड़ा हम नीचे आते हैं। भगवान जी जय बाबा की, जय बजरंगबली की। पूजा पूजा। लाल वर्मा is now following. कर दिया लेट, कर दिया इसने। अरे ये उधर क्या पकड़ के क्या भजन गाएगा साले? आज तो करके जाऊंगा भाई। ओम रीम क्रीम आइसक्रीम, आज ये नहीं किया ना भाई, मेरे लाने Jacob Pinto is now following. लाने तक आज मैंने ये नहीं किया तो भाई लाइक नहीं कर रहे भाई। ये लोगो कट गया, तालियां तालियां। वो Nitin Kumar is now following. मर जा साले तू, कुत्ते की मौत मर साले तू, हरामी मानो से। पता नहीं भाई कौन सी भाई, इनसाइड गेम तो इससे भी अच्छा था भाई। ये साला Manish Wati is now following. खींच जल्दी खींच, अगली 2 मिनट में ये गेम पूरा करना है। कम ऑन, खींच ले महाराज इसको। Mark Cruz is now following. देखो साला भाई मैं ही गलती जवा रहा हूँ, मेरी गलती है। और गाइस एक बार ओपी कर दो, मैं नाम लेने वाला हूँ, ठीक है? Al Arabiat Attic is now following. ध्यान से आराम से। इसका हर मिशन ऐसा ही है भाई, हर मिशन ऐसा ही है। MD Amma is now following. पकड़, कम ऑन। Suraj Suvare is now following. देखो लाइक कर रहे हो तो हो रहा है ना। Nadeem is now following. गाइस एक लाइक यार बहुत मुश्किल है भाई, बहुत मुश्किल है भाई। उसमें तो कुत्ते पीछे पड़े रहते थे, is now following. उसमें कम से कम कुत्तों से बचा जा सकता था पानी में गिर के। ये भाई साहब, ओए वो क्या है? कुत्ता। ओए वो भाई बिल के अंदर छिप गया। Jaiswal is now following. भाई वो कुत्ता बिल के अंदर कब से जाने लग गया यार? अत्ता माजी सटकली, कुत्ता बिल के अंदर गया। Lux Rahul is now following. वेट, ये क्या हो रहा है? ये क्या हो रहा है? मैं कंट्रोल कर सकता हूँ ना? हाँ मैं कंट्रोल कर सकता हूँ। ये पागल हो गया क्या? आरिफ भाई थैंक यू सो मच फॉलो करने के लिए। गाइस लाइक कर दो यार, थोड़ा सा सपोर्ट, थोड़ा सा बस फॉलो कर लेना जिस भी भाई ने नहीं किया। करण दूसद ने लाइक किया। तो खींच सकता हूँ क्या मैं? ओके खींच सकता हूँ गाइस, खींच सकता हूँ। ऑस्टन एलेक्स टी ने लाइक किया। देखो मैंने नाम नहीं लिया यार। एमडी कोसर भाई हेलो, सोम भाई लव यू रियली प्लेइंग, थैंक यू। धोनी बिग फैन भाई। एसके राजा ने लाइक किया। अब क्या करना है? अच्छा इधर से धक्का मारना है। गाइस हेलो हेलो लिख दो। सत्येंद्र भाई हेलो, राज भाई हेलो, सावन भाई थैंक यू सो मच लाइक करने के लिए। पावन हेलो ने लाइक किया। संजीव भाई हेलो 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 लिख दो जल्दी से, मैं नाम लेता हूँ भाई। जस्ट अब इसको एंड करने वाले हैं। भाई साहब मेरी हालत टाइट हो गया, सच्ची मेरी हालत टाइट हो गई भाई। निश्चल पांडे ने लाइक किया। ओ यार ये तो चक्कर वक्कर कुछ नहीं आ रहा है। क्रिस्टन भाई हेलो, सिद्दीकी भाई, सिद्धुल भाई, सोइडुल भाई हेलो, अमन भाई हेलो, सत्येंद्र भाई हेलो। लाइक करके स्टार वाला बटन दबा देना। ठाकुर ने लाइक किया। जिसका भी फ्री स्टार आएगा गाइस सपोर्ट करो और प्लीज फॉलो करो यार, जिसने नहीं किया। तुम लाइक नहीं करते यार, लाइक भी बहुत कंजूसी कर। इश्क हुआ ने लाइक किया। ये मैं समझा नहीं कुछ। कुछ जा गाइस, इसका सेकंड पार्ट आएगा तब तक फॉलो करके रखो। पूरा ने लाइक किया। जो भी भाई फॉलो करे। अरे यार नाम लिख दो, मैं नहीं ले रहा हूँ, नाम ले रहा हूँ रुक जाओ। हिमाल भाई हेलो, रवि भाई हेलो, अहिरन भाई हेलो, अमन भाई हेलो हेलो हेलो। जयदेव सिंह ने लाइक किया। स्पीड से लिख दो भाई, स्पीड से लिख दो, बस इसको एंड करते हैं अभी यहीं पे। संजू भाई हेलो, अमर भाई हेलो, एमएल भाई, राज भाई, रसिक भाई, शैलेश भाई, दयानंद भाई, नीरज भाई, सीतू भाई थैंक यू सो मच। ओपी कर दो। अदनान भाई हेलो, राहुल भाई, कानवा दीप भाई हेलो हेलो, ओपी कर दो। जान ने लाइक किया। एम रोकी हेलो, बिलाल भाई हेलो, धोनी एरे
ये फिर से भाई अमीर भाई हेलो, बिलाल भाई हेलो। ओपी नवीन ओपी कुमार ने लाइक किया। ओपी ओपी तुम करते नहीं, फिर बोलते मेरा नाम नहीं लेते। थैंक यू सो मच यार। जस्टिन भाई हेलो, पवन भाई, अब्दुल रहमान भाई अमरजीत हेलो, बेलदार ने लाइक किया। अहीर भाई हेलो, राजेश भाई, नासिर चैट ओपी, नीरज भाई ना भाई, एक बंदा कमेंट नहीं कर रहा। अमित कीरोंग मीटर ने लाइक किया। चलो गाइज इसका सेकंड पार्ट आएगा, पेज को फॉलो करके रखना। थैंक यू सो मच यार। भाई कमेंट करो तभी तो नाम लूंगा मैं। हट यार क्या भाई, थैंक यू सो पोवार मच। अश्विन ने लाइक किया। थैंक यू।